तो आज मैं साइलेंट हूँ और सिर्फ लोगों को ऑब्जर्व करूंगी। जय शादी कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप? तो ये देखिए, रियल लाइफ में कम और मोबाइल में ज्यादा बिजी हैं। वैसे नेचर है ना, सबसे ज्यादा पीसफुल है। और ये 2-3 बेंचेस है ना, हमेशा रिजर्व रहती हैं। और सूर्य देवता देखो कितने शाइन मार रहे हैं। कितनी रोशनी है पार्क में देखो, क्योंकि आज बहुत तेज धूप भी निकली थी। और ये आंटी ना डेली बेलपत्र तुड़वाती है। और ये दादाजी 90+ हैं। जब भी मैं इनके पास से गुजरती हूँ ना, ये बिल्कुल फ्रीज हो जाते हैं। डेली की तरह। और आज योगा में भी कुछ मतलब मीटिंग चल रही है इन लोगों की, बैठे हुए हैं सारे के सारे। और देखो कितनी ब्राइटनेस है ना पार्क में आज। और ये जो डॉग है ना, इसका केयर टेकर है ना, इसको ऐसे पकड़ के खड़ा हो जाता है जब मैं इसके पास से गुजरती हूँ। ये नहीं मतलब काटता नहीं है, पर फिर भी सेफ्टी के पर्पज से वो उसको पकड़ लेता है। सब अपनी अपनी लाइफ में बिजी हैं। कभी कभी चुप रहना भी ना ज़रूरी होता है। आज मैंने बिना बोले ही ना ज़्यादा फील किया। तो चलिए गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। ओके, बाय गाइस।